नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ज़बरदस्त ऐप जिससे आप बन सकते हैं एक अच्छे सिंगर। वो भी आपके पास सिर्फ मोबाइल की ज़रूरत है, बाकी किसी भी मशीन या एको मशीन की या कुछ भी मशीन की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम देखते हैं, उस ऐप को डाउनलोड करते हैं और देखते हैं कि वो कैसा ऐप है और किस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऊपर आपको टाइप करना है यूको। यहाँ पे मैंने टाइप करके रखा हुआ है। यूको टाइप करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। ये मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है। तो यहाँ पे करते हैं इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे मैंने कुछ सेटिंग करके रखी है, लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आपको किस तरह सेटिंग करनी चाहिए। तो यहाँ पे इंस्टेंट रिप्ले ऑन रखना है आपको। यहाँ पे रिकॉर्ड बटन, यहाँ पे रिकॉर्ड बटन पे टैप टू रिकॉर्ड और होल्ड टू रिकॉर्ड ऐसे दो ऑप्शन है। तो आपको टैप टू रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे इको इफेक्ट को ऑन रखना है। वॉल्यूम आपको 40% रखना है और यहाँ पे इको डिले को 0.2 सेकंड ऐसा करके रखना है। इसका जैसे आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो इसका 0.5 सेकंड में होता है, लेकिन आपको वो नहीं रखना है, 0.2 सेकंड ऐसा इसका डिले रखना है। तो चलिए बैक चलते हैं हम। बैक जाने के बाद यहाँ पे जैसे आप ऐप ओपन करोगे तो पहले ये ऑप्शन दिखते हैं, स्टॉप, रिप्ले और इको। तो इसको हम चलिए अभी रिकॉर्ड करते हैं एक गाना और मैं आपको वो गाना सुनाऊंगा कि इको साउंड में, इको आवाज़ में गाना कैसा रिकॉर्ड होता है। तो यहाँ पे रिकॉर्ड का ये सबसे बड़ा वाला बटन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका गाना रिकॉर्ड होने को स्टार्ट हो जाएगा। आप टैप करेंगे तो ये लाल कलर का हो जाएगा और स्टॉप करेंगे तो नीला कलर का। तो हम टैप करके एक गाना, चलिए मैं आपको एक रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में, मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में। वो दुश्मन ज़माना मुझे ना भुलाना, मैं खुद को मिटा दूंगा तेरी चाहत में, मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में। तो चलिए हम इसे स्टॉप करेंगे और स्टॉप करने के बाद ऊपर ये स्टार है, इसको क्लिक करेंगे तो ये हमारी रिकॉर्डिंग सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद यहाँ पे रिप्ले है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप फिर से सुन भी सकते हैं। और सेव करना है तो रिकॉर्डिंग में जाके इसे आप सेव भी कर सकते हैं। यहाँ पे सेव ओरिजिनल रिकॉर्डिंग, सेव विथ एको इफेक्ट। आप ओरिजिनल आवाज़ में सेव करना चाहते हैं या एको इफेक्ट में, तो हम एको इफेक्ट में ही सेव करेंगे और उसे क्लिक करके यहाँ पे ओके करेंगे तो हमारा ये एको इफेक्ट सेव हो जाएगा। ये दूसरा वाला कौन सा है, इसे भी सेव करके रखता मैं। तो चलिए आप सुनते हैं वो गाना जो हमने एको इफेक्ट में। इसके लिए हमको फाइल मैनेजर में जाना पड़ेगा। चलिए फाइल मैनेजर में चलते हैं। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आते हैं, यहाँ पे डाउनलोड को ओके करते हैं। यहाँ पे एको का फोल्डर आपको दिख रहा है, इसको ओके करते हैं और यहाँ पे क्लिक करके हम सुनेंगे वो गाना जिसको हमने रिकॉर्डिंग किया है। ये पता नहीं ये दो क्यों सेव नहीं हुए, लेकिन मैं ये यहाँ पे म्यूजिक
मैंने पहले से गाना रिकॉर्ड किया हुआ है। अभी जो मैंने आपको रिकॉर्डिंग दिखाने की कोशिश की वो पता नहीं, मेरा ये जो स्क्रीन रिकॉर्डर चालू है इसकी वजह से वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा है। धन्यवाद दोस्तों लास्ट तक वीडियो देखने के लिए। ये मैंने गलत नहीं बताया है, आप करके देखिए। गलत में मैंने बताया होता तो ये मैं गाना नहीं बजा के देखता। अभी इसके वजह से मेरे को कॉपीराइट भी आ सकता है, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने ये किया। अगर मेरा कुछ गलत लगता है तो मुझे गालियाँ दे सकते हैं और कमेंट में जो चाहे आप गाली लिख सकते हैं, लेकिन ये सच्चाई है दोस्तों। मैं खुद इस ऐप को यूज़ करके गाना रिकॉर्ड करता हूँ। तो धन्यवाद।